यमुना का पानी इतना गंदा, नाली जितना गंदा होता जा रहा है, लेकिन इस पर कोई कठोर कार्रवाई नहीं होती। करोड़ों अरबों रुपए इस पर लगा दिए जाते हैं सरकार द्वारा, लेकिन कोई बदलाव देखने को नहीं मिलता और बद से बदतर यमुना की हालत होती जा रहा है। आप क्या सोचते हैं, तो हमें कमेंट कर बताएं।